क्या सीन था? वही पुराना सिम एनर्जी इसकी शॉर्ट जब काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो जाते हैं ना, इसकी एनर्जी वीक हो जाती है। इसकी अच्छा एनर्जी फिर सेटिंग से एक चीज़ को पावर दी जाती है, बढ़ाई जाती अच्छा। है। इसका ब्लीचिंग पे क्या सेटिंग यूज़ कर रहे हैं? ब्लीचिंग अगर तो करते हैं इस पे पीको पे तो फिर 1.2 ज़्यादा से ज़्यादा, जी। और अगर नैनो पे करते हैं तो फिर 1.4 स्पोर्ट 5। साइज स्पोर्ट साइज यही करते हैं। 7-8 रखें, ठीक है। अभी एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हम है। मोस्टली हम जो है ना वो 8 ही रखते हैं, 8 या क्योंकि 7। इसके शॉर्ट्स जो हैं तकरीबन तकरीबन 3 करोड़ 41 लाख शॉर्ट चल गई है ये मशीन। और लिमिट कितने की होती है? 50 लाख की। इसके एक दफ़ा लैंप भी चेंज हो चुके हैं। इस मशीन पे जितना काम हुआ है ना, आप इधर तो ये फर्स्ट टाइम आए हो, ये उधर जो 3-3 रातें क्लिनिक पे सोए हुए हैं इस मशीन की खातर।